हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल OMG फार्मेसिस में। आज मैं आपसे एक कफ सिरप के बारे में डील कर रहा हूँ जिसका नाम आप देख रहे होंगे रेस्कफ है, ठीक है ना। इसके बारे में आपको फुल डिटेल देने वाला हूँ। अगर आपको किसी भी प्रकार का खांसी है, ठीक है, सूखा खांसी है, कुकुर खांसी है, बलगम वाला खांसी है, ठीक है, या आवाज़ वाला खांसी है, साथ में अगर आपको किसी प्रकार का अगर एलर्जी हो गया तो ये जो सिरप है आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। इसमें मैं आपको डील करने वाला हूँ कि सिरप को कितना ml लेना है, इसमें कौन कौन सा केमिकल है, इसका उपयोग कब और कैसे कीजिएगा, ठीक है, और इसका प्रिकॉशन क्या है, ठीक है ना। ये सब सारा कुछ मैं आपको इस वीडियो में समझाने वाला हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल आप देख लीजिए, इस सिरप का जो नाम है आप देख रहे होंगे रिस्कफ DX है। क्या है? रिस्कफ DX कफ सिरप है। अगर आपको किसी प्रकार का सूखा खांसी है, ठीक है ना, तो इसके लिए बहुत ही सिरप शानदार और जानदार है और आपके लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा काम करने वाला सिरप है। अगर आपका कफ नहीं निकल रहा है तो ध्यान रखिएगा, अगर आपका कफ नहीं निकल रहा है तो ये जो सिरप है आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। इसमें देख लीजिएगा, आपका केमिकल को देख लिया जाए तो डेक्सामेथाप्रोपेन, हाइड्रोब्रोमाइड और क्लोराफेनिलमीन मेलेट कफ सिरप है, ठीक है ना। देख लीजिए, डेक्सामेथाप्रोपोन, हाइड्रोब्रोमाइड और क्लोराफेनिलमीन मेलेट कफ सिरप है। अगर इसके mg के बारे में देख लिया जाए तो जिसमें आप देख रहे होंगे डेक्सामेथाप्रोपेन जो है वो 10 mg में, ठीक है, और साथ में जो क्लोराफेनिलमीन मेलेट है वो 2 mg में सिरप में क्या है उपलब्ध है। ये इसका देख लीजिए, इसका जो सिरप है इसका मार्केटिंग कौन करता है? सिप्ला करता है। अगर वहीं बात कर लीजिए इस सिरप के प्राइस के बारे में तो 128 रुपया 20 पैसे अप्रोक्स आप मार्केट में लीजिएगा तो 120 रुपये में किसी भी मेडिकल स्टोर या केमिस्ट शॉप पे आपको आसानी से उपलब्ध मिल जाएगा। ये जो सिरप है अगर आपको सूखा खांसी हो गया है तो इसके लिए आपको बहुत ही ज़्यादा यूजफुल होने वाला है, ठीक है। अगर आप देख लीजिए, अगर आपको किसी प्रकार का एंटी एलर्जिक है, एंटूटिसिस है, फॉर ड्राई कफ सिरप, अगर आपको किसी प्रकार का सूखा खांसी है तो उसके लिए आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है, ठीक है। सूखा खांसी, आवाज़ वाला खांसी, एलर्जी हो गया, ठीक है ना, तो ये सब कंडीशन में आप क्या कर सकते हैं? इस सिरप को ले सकते हैं। अगर अब बात कर लीजिए इस सिरप के डोज के बारे में तो देख लीजिए, इस ढक्कन में आप देख रहे होंगे कि आपका देख लीजिए डोज आपका शो करता होगा कि एक 1.25 ml दिख रहा होगा, है ना। और उसके बाद आप देखिएगा एक 2.5 ml का डोज दिख रहा होगा, देखिए 2.5 ml भी दिख रहा होगा और साथ में एक 5 ml भी दिख रहा होगा। तो ही देख लिया जाए इस सिरप के लेने के बारे में, तो अगर कोई बच्चा जो 10 साल से नीचे का है तो 2.5 ml दिन भर में 3 टाइम ले सकता है, बट ये ध्यान रखिएगा कि उसको सूखा खांसी होना चाहिए, ठीक है ना। अगर वहीं बात कर लीजिए जो बच्चा आपका 5 साल का है तो इसको 1.25 ml दिन भर में 2 से 3 टाइम दे सकते हैं। बट आप ध्यान रखिए, अगर कोई आदमी 15 साल मतलब 10 साल से लेकर 18 साल के बीच का है तो उसके लिए जो सिरप है आपका 7.5 ml दिन भर में 3 टाइम लेने के लिए कहिएगा। और अगर उससे ज़्यादा 18 साल से प्लस का एज का है तो 10-10 ml दिन भर में 2 से 3 टाइम इस सिरप को ले सकता है, ठीक है। साथ में कोशिश कीजिए कि एंटी एलर्जिक अगर ज़्यादा आपको प्रॉब्लम है या टॉन्सिल अगर आपका ज़्यादा बढ़ा हुआ है तो एंटी एलर्जिक मेडिसिन भी आप ले सकते हैं इसके साथ, ठीक है, जिसके वीडियो मैंने आपको पहले भी दे दिया, उसको आपका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। तो उसमें मैं आपको सारा डील कर चुका हूँ। तो ये जो सिरप है आपको किसी प्रकार कफ का प्रॉब्लम है या सूखा खांसी, आवाज़ वाला खांसी, कुकुर खांसी है तो उसमें ये बहुत ही अच्छा आपको रिजल्ट देने वाला है। अभी ठंड का टाइम में बहुत से ज़्यादा लोगों को खांसी का प्रॉब्लम हो रहा है, ठीक है, तो उनके लिए ये सिरप बहुत ही रामबाण इलाज है। अगर ये सिरप ले लेते हैं तो उनका खांसी जड़ से ख़त्म हो जाएगा। अगर इसके प्रिकॉशन को देख लिया जाए तो इसका जो प्रिकॉशन है आप ये ध्यान रखिएगा, जो लेडीज़ प्रेग्नेंट है तो वो इस सिरप का उपयोग ना करें। जो लेडीज़ मतलब अपने बच्चे को दूध पिला रही हैं उनके लिए जो सिरप है 100% सिक्योर है, आप आराम से ले सकते हैं। अल्कोहल जो लोग पीते हैं तो अल्कोहल के साथ इस सिरप का उपयोग ना करें, ठीक है। अल्कोहल के अलावा आप इसको सिरप का उपयोग 10 ml दिन में 3 टाइम बड़ा आदमी ले सकते हैं। अगर बात कर लीजिए इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में तो अगर आप इस सिरप को ले रहे होंगे तो आपको देखिएगा माथा में दर्द आ सकता है, ठीक है, चक्कर जैसा आ सकता है, नींद का प्रॉब्लम आएगा, ठीक है, ये सब कुछ इसके कॉमन साइड इफ़ेक्ट है। और साथ में आपका मुंह भी सूख सकता है, ध्यान रखिएगा, आपका मुंह भी क्या होगा? सूख सकता है। अगर आप इस सिरप को मार्केट में लेने जाइएगा तो ये जिसको जरूर ध्यान रखिए जो मैं अब आपको बता रहा हूँ। तो MFG डेट, ठीक है ना, अगर कोई भी प्रोडक्ट लेते हैं आप, कोई भी सिरप ले रहे हैं या कोई भी मेडिसिन ले रहे हैं तो उसके MFG डेट और EXP मतलब एक्सपायरी डेट ये जरूर देखिएगा। जैसे इस सिरप का MFG डेट क्या है? नवंबर 2023 देख रहे हैं, वहीं इसका एक्सपायरी डेट देख रहे होंगे अक्टूबर 2025, ठीक है ना। ये अक्टूबर आपका 2025 में क्या होगा? एक्सपायर हो जाएगा। ये जो सिरप है बिल्कुल न्यू है, ठीक है। मैं एक फार्मासिस्ट हूँ जो आपको मैं समझा रहा हूँ।
तो आप इस सिरप को लीजिए, आपका किसी प्रकार का खांसी का जो प्रॉब्लम है वो आसानी से ख़त्म हो जाएगा। अगर आपका खांसी आराम नहीं होता है या ठीक नहीं होता है या आपको किसी और भी टाइप का प्रॉब्लम है तो मुझे कमेंट ज़रूर कीजिए, मैसेज कीजिए, मैं आपका 100% रिज़ल्ट के साथ सॉल्यूशन ज़रूर दूंगा, ठीक है ना। या अगर आपको किसी प्रोडक्ट के बारे में जानकारी चाहिए तो उसके बारे में भी आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, ठीक है ना। ये सिरप को लीजिए, अगर आपको किसी प्रकार का प्रॉब्लम आता है तो मुझे से संपर्क कीजिए या मैसेज कीजिएगा, ठीक है। उससे पहले ज़रूर ध्यान रखिए, इस वीडियो को अच्छे से वॉच कर चुके हैं तो जो मैंने बताया वो आपको अच्छे समझ में तो बिल्कुल आया ही होगा, ठीक है। आपको क्या करना है, फर्स्ट ऑफ ऑल मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ में बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिएगा, जिससे आपको नोटिफिकेशन मिलते रहे, आप अपने मतलब किसी प्रकार का मेडिसिन से रिलेटेड वीडियो आपको सबसे पहले मिले, आप उसे अच्छे से देख सके, ठीक है ना। मैं आशा करता हूँ ये जो वीडियो मैंने आपको समझाया है वो आपको अच्छे से समझ में आया होगा। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही, ठीक है। धन्यवाद।